पाक भारत जंग के मुमकिना साये पाक फौज का भारत को मुंह तोड़ जवाब देने का फैसला। आज रावलपिंडी से अहम फौजी खबरों की एक ताज़ा पेशरफ्त। कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में पूरी फौज ने भारत की किसी भी जारियत का फौरी और फैसला कुन जवाब देने का अज़म दोहराया। 272वीं कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की जेर सदारत हुई, जिसमें ऑपरेशन की तैयारी, इंसादी दहशतगर्दी मुहिमात और इलाकाई सिक्योरिटी का जायजा लिया गया। फोरम ने कहा कि दुश्मन किसी भी जुग्राफियाई बरतरी के ख्याल को नेस्त नाबूद कर दिया जाएगा। कॉन्फ्रेंस ने भारत की जानिब से हालिया इश्तियाल अंगेज बयानात पर तशवीश का इजहार किया और खबरदार किया कि किसी भी नए फॉर्मल का सामना एक नए तेज और मौसर जवाबी नॉर्मल से किया जाए। फौरी और फैसला कुन रद्द अमल की हिदायत जारी की गयी। फोरम ने कहा कि भारतीय सरपरस्ती में सरगर्म दहशतगर्द नेटवर्क को जड़ से उखाड़ने के लिए जामा कार्रवाइयाँ रखी जाएं, खासतौर पर फितनतुल खवारिज और फितनतुल हिंदुस्तान जैसे नेटवर्क से खिलाफ मौसर इकदाम किए जाएं। कॉन्फ्रेंस ने हालिया सफारती कामयाबियों का खैर मुकद्दम किया। पाकिस्तान सऊदी अरब तारीखी दिफाई मुआहदे को इलाकाई हिफाजत के नुक्ते नजर से अहम करार दिया। फोरम ने कश्मीरी अवाम के हक खुदारियत के लिए पाकिस्तान की गैर मुतनज़िल हिमायत और फलस्तीनी अवाम के साथ यकजहती का अदा किया। फोरम ने फौरी जंगबंदी और गजा की हंगामी इंसानी मदद पर जोर दिया। आर्मी चीफ ने तमाम कमांडर्स को ऑपरेशनल तैयारी, नज़्म ज़ब्त, जदीयत बरकरार रखने की हिदायत की। फौज ने वाज़ेह किया कि मुल्क की सालमियत और अवाम का तहफ़्फ़ुज़ इसकी अवलीन तरजीह है।